नमस्कार मित्रों, मैं एसके पाठक, सीनियर न्यूरोथेरेपिस्ट। मैं 19 वर्ष से न्यूरोथेरेपी के माध्यम से लोगों की सेवा कर रहा हूं और मैं आपको आज मिलाने जा रहा हूं। हमारे साथ हैं श्रीमती सोनिया जी और इनको दोनों कानों में टिनाइटस की प्रॉब्लम है। दोनों कानों से आवाज आती है आपको? कितने समय से? 4 साल हो गए। 4 साल। 4 साल से इनको टिनाइटस की समस्या है और हेडेक रहता है और नींद आती है ठीक से? अब नींद आने लगी है आपको, ठीक है। आपने हमारे पास अभी 4 दिन ट्रीटमेंट लिया है। 4 दिन में कैसा लग रहा है? काफी खुलापन सा लग रहा है। काफी अच्छा लग रहा है। काफी अच्छा लग रहा है। मतलब काफी नींद आने लगी है आपको रात को? नींद तो मुझे आती है। हाँ। और वैसे ही थोड़ा रिलीफ मिलता है। रिलीफ मिल रहा है। कानों की जो आवाज थी वो कम हो गई है। हाँ, थोड़ी कम हुई है। हाँ। देखा, अभी हमने मात्र 4 दिन ट्रीटमेंट दिया है। 4 दिन में इनके कानों की जो साउंड थी, जो तेज आवाज थी, वो धीरे धीरे करके कम हो गई है और कुछ दिन करेंगी लगातार तो 100% ठीक हो जाएगी। तो देखेंगे हमने क्या क्या ट्रीटमेंट दिए, इनको कैसे दिए। सबसे पहले तो हम जिनको भी नींद की समस्या हो रही है टिनाइटस के कारण से, उनको 8 मेडुला देना है। 8 मेडुला 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16। पहले लेफ्ट फिर राइट। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16। ये 8 मेडुला के हमें 3 ट्रीटमेंट्स करने हैं। उसके बाद देखेंगे कान के पॉइंट्स जो देते हैं हम। सबसे पहले टैल्कम पाउडर लगाएं। नींद की समस्या है तो उनको ये ट्रीटमेंट जो जरूर दें, 8 मेडुला सबसे पहले, उसके बाद ये ट्रीटमेंट्स करें। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20। ऐसे 20-20 बार कर सकते हैं, 8-8 बार कर सकते हैं। अगर ज्यादा समस्या है तो हमें ये 20-20 की काउंटिंग करेंगे। और ये 4 बार इधर से भी। उसके बाद ये कान को खोलना है, पूरा पूरा अच्छे से खोलेंगे। उसके बाद ऐसे रबिंग करेंगे। उसके बाद आप ये रिलैक्स करें पूरा, यहाँ इस तरह से। पीछे ये नेकलेस पॉइंट्स, यहाँ ऐसे प्रेशर देना है अंगूठे से। उसके बाद पूरा रिलैक्स कर दें। मैंने इनको एक कान में देकर दिखाया है। इनको दोनों कानों में समस्या है और 4 साल से समस्या है और मात्र 4 दिन में ही इनको काफी अच्छा लगा है हमारे ट्रीटमेंट से। थोड़े दिन लगातार करेंगी तो ये 100% ठीक हो जाएंगी। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जरूर कर लें। वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे सब लोग इस ट्रीटमेंट्स का फायदा ले सकें। धन्यवाद।